तो ठीक है, आप चल रहे हो, ठीक है, कमर के लिए आप अच्छा चल रहे हो, लेकिन ये जो नीचे जो लगी है ना, उसके लिए अपन वहाँ कुछ करना पड़ेगा। उस दिन तो चल भी नहीं पा रहे थे, पकड़ के ला रहे थे, समझिए। आज अच्छे चल रहे हो, मैं पहचान भी नहीं पाया। उस दिन 2 जने पकड़ के लाए थे। कहाँ घुटने में कहाँ दर्द है? सीधा सीधा सीधा। रिलैक्स है, ढीला छोड़ना, बस रिलैक्स है, ढीला छोड़। तो मैं रोगी करो यू ये रखो, बस चलो ऊपर ले लो, कडक रहता आम ढिगच पडे ना मी आता काय कडका पडे रिलैक्स, हाथ रखो, हाथ ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो, दोनों गर्दन पीछे, थोड़ा सा पीछे, ठीक है, ढीला छोड़ो, बस फिर ये वाला करो, ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो। ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो, आप कमर अंदर, बस रखो पीछे, पीछे ऊपर रखो, ऊपर के ऊपर पैर के ऊपर, आधावर पकड़ो, आधावर भी करती पकड़ो, ढीला छोड़ो, गैस का भी काम करते हैं। कभी कभी होता है ज़्यादा नहीं अच्छा, दोनों पैर अंदर लो, पैर अंदर लो, हाँ सीधा करो, लंबा करो पैर, फिर करो अंदर, फिर लंबा करो, बस फिर अंदर लो, लंबा करो, लंबा करो,